अरे यार, मैं यहाँ पर दिन भर सफाई करके घर को ताजमहल जैसा बनाना चाहता हूँ और पापा यहाँ पर खा खा कर घर को कचरा कदम बनाना चाहता है। रुको, अभी पापा का कुछ करती हूँ। आज तो मेरे हाथ से पापा का कोई नहीं बचा सकता। ये लो। अरे बाप रे, ये तुमने क्या कर दिया? मैं घर को पूरा दिन चमकाते हुए फिरती हूँ और आप कचरा कदम बनाने में तुले। ये लो, खोल दिया। आप चुपचाप घर की सफाई करो। हाँ बेटा, अभी करता हूँ। अरे यार, एक छोटी बच्ची दिन भर इतना काम करती है, ऊपर से इतना भारी सामान पकड़ा दिए और पापा खुद आराम से जाते हैं। अब बहुत हुआ, इन्हें मैं फेंक देती हूँ, फिर पापा को समझ आएगा। ये लो, क्या हो बेटा, जाओ वो सामान उठा। और आप मुझसे बात भी मत करना। अरे सॉरी बेटा, मुझसे गलती हो गई।